अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। एक्चुअली ये दरवाज़ा है और ये 7 रगड़ है और ये निशान पड़ चुके हैं। इसका बड़ा आसान सा हल है कि दरवाज़ा थोड़ा सा कई दफ़ा नीचे हो जाता है। मैं आपको दिखाता हूँ कि हम इसे कैसे ठीक कर सकते हैं। दोबारा से दिखा दूँ मैं आपको, ये निशान भी पड़ चुके हैं और फ्लोर काफ़ी ख़राब हो रहा है। ये आवाज़ आप सुन रहे होंगे। इसके लिए आपको एक पेचकस चाहिए और पेचकस की लंबाई थोड़ी सी बड़ी हो तो अच्छा है। और आपने करना ये है कि ये जो ऊपर पेच लगे हैं इनको कसना है। ये अक्सर ढीले हो जाते हैं। और इंशाल्लाह आप देखेंगे कि ये बिल्कुल ठीक हो जाएगा। अब ये देखें, बिल्कुल आवाज़ नहीं आ रही। ये दरवाज़ा जो है इसकी आवाज़ ख़त्म हो चुकी है। तो प्लीज़ सब्सक्राइब एंड शेयर विद योर फ्रेंड्स। थैंक यू, जज़ाकल्लाह। अच्छा, इस चीज़ का भी ख्याल रखिएगा, कई दफ़ा आपको यहाँ पे कुछ चोट मारनी पड़ती है ताकि दरवाज़ा जो कभी थोड़ा सा नीचे आ जाता है, अपनी जगह से हिल जाता है, वो दोबारा से वापस आ जाए। ठीक है, तो कई दफ़ा आपको यहाँ पे कुछ चोट भी लगानी पड़ती है और यहाँ पे भी कुछ आपको थोड़ी सी आपको ठोकना पड़ता है, जिसकी वजह से ये थोड़ा सा पीछे हो जाता है। लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं करना आपने। जहाँ पे आपका दरवाज़ा एडजस्ट हो जाता है, जहाँ पे आवाज़ आपकी ख़त्म हो जाती है, तो वहाँ पे आपने इसे छोड़ देना है ताकि ये ज़्यादा डैमेज ना हो और बड़ी एहतियात से करना है आपने ये काम।